और मुख्तरा यह कि होम्योपैथिक तरीके इलाज ऐसे इलाज को कहते हैं जिसमें मरज़ की इलामतों से मिलती जुलती इलामतें पैदा करने वाले जहर को उस मरस की शफा के लिए इस्तेमाल किया जाता है जहर इतना इतनी खफ़ीफ मकदार में इस्तेमाल होता है कि एक मंजिल पर पहुँच के उसका कुछ भी बाकी नहीं रहता उस महलूल में जिसमें जहर का इब्तई ख़तरा डाला गया था उसमें सिर्फ़ उस जहर की एक याद सी रह जाती है और वही जब ख़ुराक के तौर पर मजीद को मरीज़ को दी जाए तो रूह उसको मालूम कर लेती उसका उसका पैगाम समझ जाती है और रूह के ताबे जिसम रदल दिखाता है ये कहना लाजमन है लाजमी है ये है तो साइंस की गुफ्तु मगर ऐसी साइंस की जिसमें रूह के ज़िक्र के बग़ैर बात आगे नहीं बढ़ सकती क्योंकि जहाँ तक साइंस का ताल्लुक है असल दवा जिससे होम्योपैथी की पोटेंसी बनाई जाती है उसकी ताकतें बढ़ाई जाती हैं कुछ देर के बाद उस दवा का कुछ भी बाकी नहीं रहता यानी कथी तौर पर साइंस की तरफ से साबित शुदा हकीकत है कि तीस पोटेंसी जिसको हम कहते हैं उसमें असल दवा का कोई ज़र्रा कोई एटम, कोई सब पार्टिकल कुछ बाकी नहीं रहता और वो रोज़मर्रा के तौर पर इस तरह असर दिखाती है कि जिसमें कोई अब किसी किस्म के शक की गुंजाइश ही नहीं पहले जर्मनी से यह सिलसिला शुरू हुआ था अब यूरोप में दिन ब दिन ज़्यादा मकबूल होता चला जा रहा है और इंग्लिस्तान में बड़ी कसरत से अब एलोपैथ होम्योपैथ बन रहे हैं और वो बताते हैं कि हमारे तजर्बे में है बहुत ही गैरमूली फ़ायदा पहुँचता है बल्कि पिछले साल कुछ एलोपैथ डॉक्टर्स ने मेरे पास भी मरीज़ भेजने शुरू किए थे और बाद में फ़ोन पर मुझसे होम्योपैथिक दवाएं तजवीज़ करवाई अपने मरीज़ को फ़ोन पर मुझसे मिला दिया और कहा इनको लामते बताओ और फिर मुझे बाद में रिपोर्ट भेजी कि अलग फिर से बहुत फ़ायदा हुआ मगर चूँकि मेरे पास वक्त थोड़ा होता है इसलिए मजबूरी में मुझे इस सिलसिले को ख़त्म करना पड़ा